कहिए कैसे आना हुआ? बताइए कैसे आना हुआ? डॉक्टर साहब मेरी किडनी में बहुत जोर से दर्द हो रहा है डॉक्टर साहब। कुछ कीजिए डॉक्टर साहब, मेरी किडनी में बहुत जोर से दर्द हो रहा है। अच्छा, शराब पीते हो? बोलो ना, शर्माने की कोई बात नहीं है। शराब पीते हो? ठीक है डॉक्टर साहब, छोटा पैक ही बनाइए।